નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં પાઠ નોધતા આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને

खाली जगह हो रहे तो खाली जगह माउसे ऑप्शन ख चौपट वाक्य बच्चे में संस्कार चौपट हो रहे है मुन्नी तोते से गिराने को कहती है जवाब माउसे ऑप्शन घ आम वाक्य मुन्नी तोते से आम गिराने को कहती है त्रीजो तो पुरुष पौधे को खाली जगह के जरिए उखाड़ना चाहता है तो जवाब माओसे ऑप्शन क रस्सी पुरुष पौधों को रस्सी से रस्सी जर्य के जरिए उखाड़ना चाहता है त्यार पच्ची औरत अपने बच्चे को अपने लोगों के साथ खेलने की राय देती है जवाब मासे ऑप्शन ख पांचमो पौधा खाली जगह मासे ऑप्शन ग पौधा बच्चों की तरह हंसता है त्यार पच्ची प्रश्न नंबर बी निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहलो प्रश्न स्त्री नन्हे पौधे को क्यों उखाड़ फेंकना चाहती है जवाब स्त्री नन्हे पौधे को उखाड़ फेंकना चाहती है क्योंकि उसे लगता है कि वहां पौधा लगाकर उसकी जमीन हड़पने की साजिश की जा रही है बीजो प्रश्न सुबाराव ने क्या खेल किया था जवाब सुबाराव ने एक दिन वहां समुद्र बनाया था और उसके तट पर मीनाक्षी टेम्पल की रचना की थी त्रिजो प्रश्न पौधे की क्या विशेषता है जवाब पौधे की यह विशेषता है कि वह बढ़ता है और बड़ों के उखड़ने से नहीं उखड़ता है जबकि बच्चे उसे आसानी से उखाड़ लेते हैं चौथो प्रश्न आखिर में औरत क्या करना चाहती है जवाब आखिर में औरत उखड़े हुए पौधों को मुन्नी के हाथ से लेकर अपने हाथों से जमीन में गाड़ देना चाहते है पांचवा प्रश्न पौधा किसका प्रतीक है जवाब पौधा हमारी राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है छठो प्रश्न छे एकांकी से हमें क्या संदेश मिलता है जवाब नन्हा सा पौधा एकांकी से हमें अपने देश की विविधता में एकता का संदेश मिलता है प्रश्न नंबर निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न पुरुष को किस बात का डर है जवाब बच्चों ने जिस जमीन पर पौधा लगाया है वह जमीन उस पुरुष की है पुरुष को इस बात का डर है कि, कि किसी दिन बच्चों के माँ बाप कह सकते हैं कि यह पेड़ उनके बेटे का लगाया हुआ है इसीलिए यह जमीन भी उनकी है पौधा कब निकल आया? जवाब पुरुष ने चौधरी नाम के लड़के से पूछा था कि उसके अहाते आहा, में पौधा किसने लगाया है तो लड़के ने जवाब दिया कि वह और उसके दोस्त जब गाच खेल खेल रहे थे उस समय यह पौधा जमीन से अपने आप निकल गया निकल आया प्रश्न सब बच्चे क्या खेलकर हंसने लगे जवाब पुरुष ने पौधे को जमीन से उखाड़ने की बहुत कोशिश की पर पौधा नहीं उखड़ा तब उसने पौधे में रस्सी खींचने लगे यह देखकर सब बच्चे हंसने लगे चौथो तो प्रश्न मुन्नी के पिता किसे चमत्कार मानते हैं जवाब मुन्नी के पिता मुन्नी के माता पिता मुन्नी के माता पिता ने नन्हे पौधे को उखाड़ने के लिए पूरी ताकत लगा दी पर पौधा अपनी जगह से टच से मस नहीं हुआ पर मुन्नी जब पौधे को उखाड़कर अपने हाथों में ले लेती है तो मुन्नी के पिता उसे चमत्कार मानते हैं पांचवा प्रश्न एकांकी के पात्र राष्ट्रीय एकता के प्रतीक कैसे बन गए हैं जवाब अहमद गोखले सुब्बाराव चौधरी तथा मुन्ना मुन्नी अलग अलग भाषाएं बोलने वाले बच्चे हैं। वे सब मिलकर खेलते हैं। मुन्नी और मुन्ना की भी जब उससे उनसे कहती है कि गोखले मराठी है राव साउथ इंडियन है और चौधरी बंगाली है और ये अपने नहीं है तो उसके बच्चे उसकी बात नकार देते हैं। तब सभी बच्चे सामूहिक उद्देश्य के प्रति समर्पित है यह सब राष्ट्रीय एकता का ही प्रतीक है त્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 4 નિમનલખિત પ્રશ્નો કે 4-5 વાક્યો મે ઉત્તર දෙજી તેમાં પેલો પ્રશ્ન મુન્ની કો કонસી વાત સમજ મે નહીં આઈ જવાબ મુન્ની કે માં સંકિર્ણ દ્રષ્ટિકી મહિલા હૈ વ બંગાળી સાઉથ ઇન્ડિયન મરાઠી આદિ બચ્ચો કો અપના નહીં માનતી વ મુન્ની કો ઉનકે સાથ ખેલને સે મના કરતી હૈ એ સબ બચે મુન્ની કે મિત્ર રહે इन सब बच्चों में अपने पन की गहरी भावना है इसीलिए मुन्नी को मां की बात समझ में नहीं आती बीजो प्रश्न बच्चों द्वारा गाए गए गीत का भावार्थ लिखिए बच्चों के गीत का पौधा हमारी राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है વર્ષો બાદ રાષ્ટ્ર કો એક સૂત્ર મેં જુડા સપના સાકારી રાષ્ટ્ર વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ ચૌદ આ પાઠના સ્વાધ્યાય સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાય સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ પંદરની અંદર ત્યાં સુધી આવજો